कुछ हेल्दी खाना है, चलो फिर बनाते हैं कच्चे केले और आलू के पकोड़े। लेट्स मेक। तो सबसे पहले आपको एक रॉ बनाना लेना है एंड आलू लेना है, उसको अच्छे से बॉईल कर लेना है कुकर में। देन बॉईल होने के बाद उसको अच्छे से मैश कर लेना है इस तरीके से। देन उसमें कटे हुए प्याज और अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट और उसमें थोड़ा सा धनिया पत्ता ऐड करके देन उसको अच्छे से मैश कर लेना है। देन उसमें थोड़ा सा कॉर्नफ्लावर डालना है एंड फिर से उसको मैश करना है अच्छे से। मैश करने के बाद देन उसमें कश्मीरी रेड चिली पाउडर, देन सब्जी मसाला पाउडर दोनों को ऐड करके अगेन अच्छे से गूंद लेना है। देन उसमें थोड़ा सा टेस्ट के हिसाब से सॉल्ट डाल के अच्छे से उसको अच्छे से मैश कर लेना है। देन इसी तरीके से आपको शेप देना है। ऐसे ही आपको बहुत सारे बना लेने हैं एंड देन आप इसको डीप फ्राई या फिर शैलो फ्राई कर सकते हो। मैंने यहाँ पे डीप फ्राई करा है। देन रेडी है हमारा टेस्टी एंड हेल्दी पकौड़ा। If you like this video, then like, share and subscribe with your friends and family. See you in the next video. Bye. Jai Jagannath. Thanks for watching this video.